हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सोनालिशा किचन। आज हम बनाएंगे हरे मटर की कचौरियाँ। तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम मटर ले लेंगे। मटर लिए हरे मटर। तो हरे मटर को थोड़ा रोस्ट कर लेंगे। थोड़े रोस्ट हो जाए, इसको ठंडा होने देंगे। अब चटनी बना लेते हैं। उसके लिए अदरक लिया है, धनिया ली है और हरी मिर्ची ली है। पहले इसका पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बना लिया है, तो इसको निकाल लेंगे। मटर भी ठंडे हो गए हैं, तो इसको दरदरा पीसना है। ठंडी के मौसम में बहुत अच्छी लगती है कचौरियाँ। अब एक चम्मच तेल ले लेंगे, उसमें जीरा डाल देंगे। हींग डालेंगे थोड़ी सी। उसके बाद जो हमने मसाला लिया था, मसाला डाल देंगे, हरी धनिया वाला, और इसको थोड़ा चला लेंगे। अब इसमें मसाले डाल देंगे। लाल मिर्ची डालेंगे पाउडर, धनिया पाउडर डालेंगे 1 चम्मच। सौंफ ली थी हमने पीस के 1 चम्मच। काला नमक डालेंगे। हल्दी पाउडर डालेंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे थोड़ी देर। 3 से 4 मिनट इसको चलाएंगे। और बेसन मैं भूल गई थी उसमें डालना, इसलिए मैं अगल से इसको सेक ले रही हूँ ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। अब इसको पानी डाल के चेक कर लेंगे। तो बेसन हमारा सीख गया है। तो जो पेस्ट हमने बनाया था वो इसमें सब मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे इसमें। नींबू का रस डाल देंगे। आप इसकी जगह अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। नमक डाल देंगे आखिर में। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। तो इसको स्टफिंग को निकाल लेंगे बर्तन में। 1 कटोरी हमने यहाँ मैदा लिया है, उसमें ऑयल डालेंगे, नमक डालेंगे। अभी अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे पहले, और मुट्ठी बना के देखेंगे ऑयल बरोबर डाला है कि नहीं। अब धीरे धीरे पानी डाल के इसका एक डो लगा लेंगे। थोड़ा तेल डाल के गूंद लेंगे इसको अच्छे से। स्टफिंग ठंडी हो गई है, तो अब इसके बॉल्स बना लेंगे। छोटे छोटे बॉल बनाएंगे। तो सभी बॉल बना के तैयार कर लेते हैं। बॉल बन के तैयार हो गए हैं। तो डो को थोड़ा मसल लेंगे अच्छे से। दो टुकड़े करके अब इसको काट लेंगे चाकू से और लोई लोई अगर कर लेंगे। अब इसको थोड़ा सा बेलेंगे, बस इतना ही बेलना है। अभी जो हमने बॉल्स बनाए थे वो इसमें रख देंगे और इसको सब तरती से, चारों तरती से फोल्ड कर देंगे। और जो बचा हुआ भाग होगा उसको निकाल के रख देंगे। इसको अच्छे से दबा देंगे दोनों हाथों से। अब ऐसे ही सारी बना के तैयार कर लेंगे।
इसको ज़्यादा प्रेस ना करें, हल्के हाथे करें। तेल को बिल्कुल धीमी आंच पे ही गरम करें और फिर डालें। धीमी आंच पे ही रखें। ज़्यादा गरम करेंगे तो ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से कच्ची रह जाएगी। सोडा बिना ही आपकी कचौरी अच्छे से फूलेगी। आप देख सकते हैं कि मेरी कचौरी कितने से फूल रही है। तो बिल्कुल ही लो फ्लेम पे फ्राई करनी है हमको। दूसरी भी इसी तरह से डाल देंगे। हथेली में लेके तो दबा के डाल देंगे। जितनी आपकी कढ़ाई में कम आ जाए उतनी आप डालो। तो हमारी कचौरी बन के रेडी है। आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए और लाइक करिए, शेयर करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए। मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू।